ज्यादातर घरों में अजवाइन का खट्टा मीठा चूर्ण भी बनाकर रखा जाता है, जो अक्सर खाने के बाद सेवन में लाया जाता है। इससे हाजमा बेहतर रहता है। साथ ही इसके इस्तेमाल से कई तरह की बीमारियां दूर होती हैं। आपको बता दें, अजवाइन का इस्तेमाल भारतीय मसालों के रूप में सदियों से होता आ रहा है। इसके अलावा इससे स्वास्थ्य संबंधी कई प्रॉब्लम भी दूर होती है। सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी समस्याओं में अजवाइन काफी फायदेमंद है। आइए ये जानते हैं अजवाइन के कुछ स्वास्थ्य लाभ। खांसी से राहत। अजवाइन के रुपए में 2 चुटकी काला नमक मिलाएं और उसका सेवन करें। इसके बाद गर्म पानी पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। आपको बता दें, अगर किसी को काली खांसी की समस्या है तो अजवाइन के रुपए को सिरका और शहद में मिलाएं। फिर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। इससे राहत मिलेगी। सर्दी जुकाम। बंद नाक और सर्दी जुकाम इस मौसम में होना आम है। ऐसे में अजवाइन को पीस कर कपड़े में बांध लें, फिर उसको सूंघिए। इससे काफी आराम मिलेगा। इसके अलावा थोड़ी सी अजवाइन अच्छी तरह चबाएं और बाद में पानी के साथ निगल लें। पेट खराब। अगर किसी कारण से पेट खराब हो जाए तो अजवाइन को चबाकर खाएं और 1 कप गर्म पानी पिएं। अगर पेट में कीड़े हैं तो अजवाइन में काला नमक मिलाकर खाएं। लीवर की समस्या। लीवर में किसी भी प्रकार की समस्या होने पर 3 ग्राम अजवाइन और आधा ग्राम नमक को आपस में मिलाएं और खाने के साथ ही खाएं।